यकीनन आप भी मेरी तरह यही समझते हैं कि हिचकी जब आती है तो हमें कोई याद कर रहा होता है, लेकिन इसके असल रीज़न कुछ और है। हिचकी डायफ्राम मसल्स के एबनॉर्मल मूवमेंट को कहते हैं। आपकी बॉडी में स्टमक के ऊपर डायफ्राम मसल्स होता है जो आपके सांस लेने में मदद करता है। ये डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होता रहता है और इसी के साथ आपके वोकल कॉर्ड्स के मसल भी कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होते रहते हैं। जब आप बहुत तेजी से कुछ खाते हैं या कार्बोनेटेड और बेवरेजेस ड्रिंक पीते हैं तो डायफ्राम को नॉर्मल रूटीन से ज़्यादा स्पीड में काम करना पड़ता है, जिसकी वजह से वो सही से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स नहीं हो पाता और फिर आपके वोकल कॉर्ड्स के मसल्स अचानक बंद हो जाते हैं और ऑक्सीजन सही से इनहेल नहीं होती, इसीलिए हिचकी की आवाज़ निकलती।